आपने कई बार ट्रकों के पीछे हॉर्न ओके प्लीज लिखा देखा होगा, लेकिन ज्यादातर लोगों को ये नहीं पता है कि ट्रक के पीछे इसे लिखने का एक खास कारण है। अब ये तो हम सभी को पता है कि ट्रक बहुत बड़ा होता है, ऐसे में सड़क पर इसका एक्सीडेंट हो जाए तो हादसा होना तय है। कोई छोटी गाड़ी भी इससे टकरा जाए तो उसका तो कचुम्बर ही निकल जाता है। एक्सीडेंट ना हो इसके लिए ही ट्रक के पीछे ये मैसेज लिखा जाता है। थ्योरी के मुताबिक पहले जब सड़कें ज्यादातर सिंगल लेन की होती थी तब पीछे आ रही गाड़ी को ट्रक से आगे जाने का रास्ता नहीं मिलता था, और ट्रक की साइज की वजह से किसी को ये समझ नहीं आता था कि अगर वो ओवरटेक करेगा तो कहीं आगे से कोई गाड़ी तो नहीं आ जाएगी। इस वजह से ट्रक के पीछे हॉर्न ओके प्लीज लिखा जाता था, जिससे कोई भी ट्रक के पीछे से आगे जाने से पहले हॉर्न बजाए और एक्सीडेंट ना हो। जब ट्रक वाले को लगता है कि वो ओवरटेक कर सकता है, आगे से कोई दूसरी गाड़ी नहीं आ रही है, तो वो इंडिकेटर दे देता है। इससे पीछे वाला आसानी से आगे जा सकता है।